रमेश जी आपके लिए बहुत ही खूबसूरत शायरी रिंगटोन लेकर आई हूँ। पसंद आए तो इसे ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें। तो ये बिना देरी के सुनते हैं कि हसरतें कुछ और है, वक्त क्या इल्तिजा कुछ और है। हसरतें कुछ और है और वक्त की इल्तिजा कुछ और है। कौन जी सका है ज़िंदगी अपने मुताबिक, कौन जी सका है ज़िंदगी अपने मुताबिक। दिल चाहता कुछ और है, होता कुछ और है। दिल चाहता कुछ और है, होता कुछ और है।